Assalamu alaikum, grade 3. How are you? This is Mrs. Fatma Amir here. Hope to see you fine at home. I guess you people must be missing your schoolmates and teachers. But no problem, class. We people are still connected to one another in the form of online classes and videos. Now, let's come to the main agenda. Today, I'm going to conduct your English grammar class. So, let's come to the date first. Today, the date is 22-12-2020 and the day is Tuesday. Okay, grade 3. Today, our focus of grammar topic will be tenses. Okay, what do you understand by the word tenses? Tenses कहते हैं ज़माने को. Tenses tell us the time, ठीक है ना? हमें कोई भी time बताता है tense. For example, present tense, past tense और future tense, ठीक है ना? Present tense tense tells about anything that has happened now. यानी कोई भी चीज़ जो अभी हुई है, that will be present tense. Past tense tells us anything that has happened in the past. Like past में जो चीज़ हुई है, anything that has been passed away, जो के गुजर चुकी है, हो चुकी है, any action, ठीक है? Future tense will tell us any action that is going to happen in the future, ठीक है ना? Will happen, यानी future में कोई भी काम होगा, that is, you know, future tense. Okay, grade 3, there are different types of tenses. For example, indefinite or simple, continuous tense, perfect and perfect continuous tense. Okay, class, today we'll focus on present indefinite tense, ठीक है ना? Present indefinite tense हम पढ़ेंगे, इसका दूसरा नाम क्या होता है? Present simple भी होता है, ठीक है? Now, today we'll study when do we use present indefinite tense, यानी हमें कब use करना होता है? Sometimes you want to make any sentence but you don't know which tense will be used, ठीक है ना? So, for that we should know the uses of the tenses. So, present indefinite tense is used to express any habit or to express habits, ठीक है ना? हमारी जो आदतें होती हैं उनको बताने के लिए we use present indefinite tense, ठीक है? Second use of this is to express any wish, like for example if we want to describe about any wish of ours, हमारा कोई wish, हमारी कोई ख्वाहिश हो, for that we will use present indefinite tense, ठीक है? Habit के लिए क्या हो जाएगा? For example, I brush my teeth twice a day, मैं दो दफ़ा अपने दांत ब्रश करती हूँ, so that will be your habit, ठीक है? Now, to express any wish, wish क्या होगी? कोई भी ख्वाहिश आपकी, for example, I want to be a doctor, she wants to be a pilot, ठीक है? So, that will be a wish, तो उसके लिए हम क्या use करेंगे? We'll use present indefinite tense. For describing any universal truth. Now, what is the universal truth? यानी कोई चीज़ जो हमेशा से हो रही है और हमेशा रहेगी. For example, सूरज कहाँ से निकलता है? मशरिक से या मगरिब से? Yes, definitely, it rises from the east, ठीक है? So, we will say, the sun rises in the ईस्ट. और सूरज कहाँ गुरूब होता है? द सन सेट्स ऑफ इन द वेस्ट. सो दिस इज द यूनिवर्सल ट्रूथ, यानी काम हमेशा से होता है, ठीक है? सो फॉर दिस वी विल यूज प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस. ओके, द फोर्थ यूज इज फॉर डिस्क्राइबिंग एनी डेली रूटीन, जो कि आपका डेली काम हो. दे आर यू नो इंटरलिंक्ड योर हैबिट्स एंड रूटीन, ठीक है ना? नाउ डेली रूटीन क्या है? फॉर एग्जाम्पल, आई रीच स्कूल ऑन टाइम, मैं हमेशा रोजाना अपने स्कूल टाइम पर पहुंचती हूँ या पहुंचता हूँ. सो फॉर दैट यू विल यूज प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, ठीक है ना? दैट इज योर डेली रूटीन, ठीक है? आई क्लीन माई रूम माई सेल्फ, ठीक है ना? मैं अपना कमरा खुद साफ करती हूँ. दैट इज योर डेली रूटीन. आप अगर डेली ही साफ करते हैं, सो दैट विल बी योर डेली रूटीन, एंड फॉर दैट यू विल हैव टू यूज प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस. ओके, ग्रेड 3, देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस, ठीक है ना? बहुत सारी टाइप्स होती हैं, लाइक अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव, ठीक है? एंड 5 इवन मोर टाइप्स आर देयर, बट टुडे वील फोकस ऑन जस्ट अफर्मेटिव सेंटेंसेस. ओके, व्हाट आर अफर्मेटिव सेंटेंसेस? द सेंटेंसेस दैट आर पॉजिटिव, दे आर अफर्मेटिव सेंटेंसेस, जिसमें कोई नेगेटिव पॉइंट ना हो, यानी नॉट यूज ना हो या क्वेश्चन ना हो. एट द एंड देर आर ऑलवेज फुल स्टॉप ओवर हियर. फॉर एग्जाम्पल क्लास, यू कैन सी अ नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स ओवर हियर. सी हियर, सना ब्रशेस हर टीथ ट्वाइस अ डे. सी, फुल स्टॉप इज ओवर हियर एंड नॉट वर्ड इसमें यूज नहीं है, या फिर कोई क्वेश्चन नहीं है. एट द एंड फुल स्टॉप इज देयर और नॉट नहीं आया. सो दिस इज द अफर्मेटिव सेंटेंस, ठीक है? द सन राइजेज इन द ईस्ट, आई वॉन्ट टू बी अ डॉक्टर, ठीक है ना? आई वॉन्ट टू बी अ डॉक्टर, यू कैन सी, एंड फुल स्टॉप इज हियर. सो नो, नॉट वर्ड इज नॉट यूज एंड क्वेश्चन इज नॉट हियर. सो दीज आर अफर्मेटिव सेंटेंसेज. नाउ लेट्स कम टू द फॉर्मूला ऑफ अफर्मेटिव सेंटेंसेज. सी, वैन वी हैव सिंगुलर सब्जेक्ट, ठीक है ना? सिंगुलर नाउन है या सब्जेक्ट है. फॉर एग्जाम्पल, ही, शी, इट, सारा, अली, कोई भी एक नाम है, ठीक है? उसके साथ हम क्या यूज करते हैं? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म. फर्स्ट फॉर्म आती है, फॉर एग्जाम्पल, प्ले, गो, ईट, ड्रिंक, दीज आर द वर्ब फर्स्ट फॉर्म्स, ठीक है ना? उसके साथ एस और ई एस लग जाता है. फॉर एग्जाम्पल, ही प्लेज क्रिकेट, शी गोज टू स्कूल, ठीक है? द कैट, इट और द कैट सिंगुलर है, स्लीप्स एट नाइट, ठीक है? सो इसके साथ सब्जेक्ट, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम एस और ई एस यूज़ कर लेते हैं. एंड व्हेन वी हैव प्लूरल सब्जेक्ट, यू कैन सी ओवर हियर, आई, यू, वी, दे, ये क्या है? प्लूरल हैं सब्जेक्ट्स, ठीक है?
सिर्फ आई इसमें एक ऐसा सब्जेक्ट है दैट इज़ यू नो सिंगुलर के लिए यूज़ होता है बट दैट इज़ कंसिडर्ड एज प्लूरल इन इंग्लिश लिंग्विस्टिक्स, ठीक है, इसको प्लूरल कंसिडर करते हैं. सो आई यू वी दे, यू भी कभी किसी एक के लिए भी यूज़ होता है, मोर देन वन पीपल यू इज़ यूज. सो दे आर द प्लूरल यू नो सब्जेक्ट्स इन लिंग्विस्टिक्स, इंग्लिश लिंग्विस्टिक्स. सो फाइंड वॉट हैपन वेन दीज प्लूरल वर्ब्स सब्जेक्ट्स आर हियर, वी हैव टू यूज़ वर्ब विद फर्स्ट फॉर्म, ठीक है ना. सो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, इसके साथ एस और ई एस नहीं आएगा. फॉर एग्जाम्पल प्ले, गो, स्लीप, ड्रिंक, ईट, these are the verb first forms. Now you can see the chart over here of the formula. What you have to do, like when you are going to make affirmative sentence, subject, ठीक है, in the beginning, then verb with first form, s or es, जहाँ पे require है, जहाँ नहीं है वहाँ पर नहीं आएगा. मैंने आपको subjects बता दी हैं. Then object, for example, the sun is a subject, sun singular है, so the sun rises. In the east will be the object. Object क्या होता है, जिस चीज़ पे काम हो रहा है. In the east the work is going to be done, ठीक है ना. आई इज़ अ सब्जेक्ट, आई के साथ मैंने आपको क्या बताया है, वर्ब फर्स्ट फॉर्म कम्स, ठीक है ना, एस और ई एस नहीं आता. सो आई वेक अप एट 7 AM, ठीक है. अब आई के साथ एस और ई एस क्यों नहीं लगा, बिकॉज आई टोल्ड यू इन द बिगिनिंग दैट आई इज कंसिडर्ड एज प्लूरल इन इंग्लिश लिंग्विस्टिक्स. आई वेक्स अप नहीं होगा, आई वेक अप एट 7 AM. ओके, दे प्ले क्रिकेट, दे प्लूरल है, सो विद दे वी यूज वर्ब विद फर्स्ट फॉर्म. यू कैन सी हियर, दे प्ले क्रिकेट. अगेन कम टू द एग्जाम्पल्स, सी यू कैन सी हियर, सना ब्रशेज हर टीथ ट्वाइस अ डे. सना इज अ सिंगुलर सब्जेक्ट, ठीक है, सो फॉर सिंगुलर सब्जेक्ट वी विल यूज एस और ई एस. ब्रश नहीं आएगा, ब्रशेज हर टीथ ट्वाइस अ डे. अब ट्वाइस अ डे आपको क्या पता चल रहा है, दिस इज द रूटीन ऑफ सना, डेली करती है वो अपने दो दफ़ा दिन में दांत साफ, तो दिस इज द रूटीन. सो आई डिस्कस द यूजेज ऑफ प्रेजेंट डेफिनेट, वैन यू हैव टू डिस्क्राइब और एक्सप्रेस एनी हैबिट दैन यू हैव टू यूज प्रेजेंट डेफिनेट टेंस. Now the sun rises in the east. Sun is a singular subject, ठीक है, तो singular के साथ क्या आता है, s or es. The sun rises in the east. This is the universal truth. So I told you in the uses that when we have to, you know, make any sentence, sorry, when we have to describe about universal truth, कोई भी चीज़ जो हमेशा उससे होती आ रही है और अब हमेशा होती रहेगी, for that universal truth के लिए हम क्या use करते हैं, प्रेजेंट डेफिनेट, ठीक है. सो द सन राइजेज इन द ईस्ट. थर्ड वन इज आई वॉन्ट टू बी अ डॉक्टर, दिस इज अ विश. सो आई टोल्ड यू टू डिस्क्राइब एनी विश, ठीक है, टू एक्सप्रेस एनी विश वी हैव टू यूज प्रेजेंट डेफिनेट टेंस. ठीक है, आई वॉन्ट टू बी अ डॉक्टर, शी वॉन्ट्स टू बी अ पायलट, शी के साथ वॉन्ट्स आ जाएगा क्योंकि शी इज यू नो सब सिंगुलर सब्जेक्ट. शी वॉन्ट्स टू बी अ पायलट और माई ब्रदर वॉन्ट्स टू बी अ पायलट, तो वॉन्ट उसके साथ एस और ई एस आ जाएगा, ठीक है, बिकॉज माई ब्रदर सिंगुलर है. So I guess grade 3, this much revision of tenses is enough for you guys. Inshallah, you people take a very good care of your health. Inshallah, in the coming classes, I'll explain you more about, you know, negative and interrogative sentences. Fine. Till then, you people take a very good care of your health. Allah Hafiz from my side.